हे बच्चों, आज मैं तुम्हारे लिए एक कहानी लाया हूँ। एक बार की बात है, एक घने जंगल में शेरा नाम का एक प्यारा सा भालू रहता था। शेरा का दिल बहुत बड़ा था, लेकिन एक दिक्कत थी, वो बहुत मोटा था। उसके सारे जंगल के दोस्त जैसे गोलू बंदर, रॉकी शेर, मोंटी हिरण और भीम हाथी सब फिट और स्ट्रांग थे। जब भी वो एडवेंचर पे जाते, शेरा पीछे रह जाता और जल्दी थक जाता। सब उसका मजाक उड़ाते। अरे शेरा, तू तो ढंग से चल भी नहीं सकता, तेरे जैसा भालू होके क्या फायदा। मोंटी हंसता। गोलू कहता, हाँ तू तो एक